Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. हे नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। मैं हूं आपका दोस्त साहिल चौरसिया और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल एससी एडिटिंग जोन में। तो फ्रेंड्स, दोस्तों आपको तो मालूम ही रहेगा, आपका फेवरेट सीज़न चालू हो चुका है, रेनी सीज़न। तो इसी के ऊपर हम एक स्पेशल फोटो एडिटिंग करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट के चले हम अपनी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों पहले तो आप अपने गैलरी में चले जाइए। गैलरी में आप अपना फ़ोटो ले लीजिए। ये देखिए मैंने अपना ले लिया। इसको फिर पिकआर्ट में सेंड करेंगे। चलो दोस्तों, फिर हम इसे क्रॉप कर देते हैं ड्रॉ में जाके। आपको मालूम ही रहेगा दोस्तों कैसा क्रॉप करना रहता है। नहीं मालूम तो आप हमारा वो पहले का वीडियो देख सकते हैं क्रॉप का। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारी हो चुकी है इधर क्रॉप। उसके बाद हम ये बैकग्राउंड हटा देंगे, इधर से जाके डिलीट कर देंगे। तो ये हमारा हो चुका है। फिर हम एक और एम्प्टी लेयर लेंगे इधर जाके, फिर ऐड फोटो करेंगे दोस्तों। ये देखिए, उसके बाद हमारा जो बैकग्राउंड है हम वो ले लेंगे। ये देखिए हमारा जो बैकग्राउंड है हम वो ले लेंगे। क्लिक कर देंगे, होगा तो दोस्तों। साथ हम ये लेयर को नीचे लेके आ जाएंगे। ये देखिए, तो थोड़ा ट्रांसफॉर्म करेंगे दोस्तों, जो ऊपर थोड़ा आया नहीं है। देखिए दोस्तों, ये राइट हो गया। अब इसे हम राइट कर देंगे और डिस्चार्ज करके बाहर ले लेंगे। उसके बाद हम ऐड फोटो करेंगे दोस्तों। ये देखिए, उसके बाद हम जाएंगे डाउनलोड, उसके बाद थोड़ा बारिश डालेंगे। ये देखिए दोस्तों, उसके बाद हम इसे ब्लाइंड में जाके स्क्रीन कर देंगे। उसका थोड़ा कैपेसिटी भी कम कर देंगे दोस्तों। ये देखिए, थोड़ा चेहरे हो सकते हैं तो हम उधर से हटा देंगे। ये देखिए, हम चेहरे पे से हटा देंगे इसको। ये हो चुका है। ये देखिए दोस्तों, थोड़ा सा और कम कर देंगे, 29 पे लेकर आएंगे। ये देखिए, ये हमारा इधर हो चुका है। शायद हम वापस ऐड फोटो करेंगे दोस्तों। ये देखिए, शायद डाउनलोड में जाइए वापस, सॉरी डाउनलोड में जाइए। शायद हम दूसरा, ये सबका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा दोस्तों, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। अच्छा, वापस थोड़ा करेंगे तो ये देखिए दोस्तों, इधर से हम थोड़ा हाथों सब ऊपर से हटा देंगे। तो दोस्तों हम इसका थोड़ा कैपेसिटी कम कर देंगे। 55 पे लेके आ जाइए दोस्तों। ये देखिए राइट हो गया। यहाँ से अपन जाएंगे दोस्तों फिर दूसरे में। उसके बाद हम पिक्सा लैब में जाएंगे। तो दोस्तों हम पिक्सा लैब में आ चुके, तो अपनी फ़ोटो ऐड करेंगे। तो यहाँ से क्रॉप कर देंगे थोड़ा। ये देखिए दोस्तों, फिर हम इसे थोड़ा बड़ा करेंगे।
यहाँ पे लगाएंगे। देखिए दोस्तों, हम यहाँ पे कर चुके, वापस ऐड फोटो में जाएंगे। ये जो है दोस्तों, ये सिर्फ मैंने बनाया और आपको कहीं नहीं मिलेगा ऐसा। तो ये देखिए, देखिए दोस्तों, ये हमारा हो चुका है, लग चुका है। उसके बाद हम ब्यूटी में जाएंगे। ये नवा ऐप है, नवा वो है। उसके बाद स्मूथ में जाएंगे, स्मूथ करेंगे थोड़ा। ये देखिए दोस्तों, पूरा स्क्रीन स्मूथ होता है इससे। तो हम इसके थोड़े हेयर में थोड़ा गोल्डन कलर कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, बस दोस्तों, ये देखिए हमारा हो चुका है। हेयर राइट कर देंगे दोस्तों। उसके बाद इफेक्ट्स में थोड़ा जाएंगे, HDR कर देंगे, थोड़ा सॉफ्टवेयर थोड़ा ज़्यादा कर देंगे, ब्लर थोड़ा कम कर देंगे, अनशेप भी थोड़ा कम कर देंगे। ये देखिए, फिर हम इसमें बॉर्डर डालेंगे। तो हम इसमें बॉर्डर डालेंगे वाइट कलर का। ये देखिए दोस्तों, मैक्सिमम 3-2 पे रखी है। देखिए, उसके बाद हम इधर सेव कर देंगे। तो दोस्तों, ये हमारी फ़ोटो इधर तैयार हो चुकी है। थैंक यू फ्रेंड्स। जिसने भी आया था हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। साइड में जो बेल आइकन आएगा उसे भी दबा दीजिए और लाइक करना ना भूलें।